ओके जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। दिस इज़ द लास्ट चैप्टर ऑफ पेरेंट्स, जो कि कह लें कि इंपॉर्टेंट भी है। स्नोरिंग एंड स्लीप अपनी वाइवा के लिहाज से काफ़ी इंपॉर्टेंट है ना। इसके बारे में जल्दी से डिस्कस करते हैं। तो बाकी हमारा ऑलमोस्ट सारी अपलोड हो गई है। मैंने लिंक दे दिया है डिस्क्रिप्शन में, पूरी प्लेलिस्ट का वो बना दिया, मैं देख ले रहा हूँ वहाँ से। अच्छा, स्नोरिंग की डेफिनेशन सबसे पहले क्या है? अनडिज़ायरेबल डिस्टर्बिंग साउंड्स दैट अकर ड्यूरिंग स्लीपिंग। ठीक है, सोते हुए अनडिज़ायरेबल जो है ना डिस्टर्बिंग साउंड। देखो, मोस्टली पता क्या होता है, बीवी आती है, ठीक है, कहती है कि डॉक्टर साहब मेरे शोहर जो है ना रात को मुझे सोने नहीं देते। तो डॉक्टर साहब हंस के पूछते हैं क्यों, क्या सारी रात जगाए रखते हैं, ऐसा भी क्या काम करते हैं? फिर वो कहती है कि जनाब ये खराटे बहुत तेज़ लेते हैं और मुझसे भी सोया नहीं जाता, खुद बड़े आराम से सोते हैं, मुझे नहीं सोने देते। ये सेम कहते हैं स्नोरिंग। और ये काफ़ी अलार्मिंग सिचुएशन है। अगर बीवी पूरी रात ना सोए तो सुबह बेटा आपको नाश्ता नहीं मिलने लगा, मैं बता रहा हूँ। क्योंकि उसने फिर सुबह-सुबह सो जाना, जब आप उठेंगे और फिर खाली पेट ही जाना पड़ेगा जहाँ भी जाना है आपने। मैकेनिज़्म बेसिकली क्या है? तो जो हमारे पास होता है ना मसल ऑफ द फेरेंक्स, ठीक है? जल्दी से देख लेते हैं। मसल ऑफ फेरेंक्स, वो कहता है हमारे पास रिलैक्स्ड हो, मसल ऑफ फेरेंक्स जो है ना वो रिलैक्स्ड हो जाते हैं मुकम्मल तौर पे, ठीक है? जब वो रिलैक्स होंगे, देखो जब वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहे थे तो उन कॉन्ट्रैक्शन की वजह से ये ओपन हो गया था। जब वो रिलैक्स करेंगे तो इनके लोथड़े यहाँ तक आ जाएँगे, ठीक है? आराम से सोए रहेंगे वो मसल, जिसकी वजह से हमारे पास क्या होगा, पार्शियल ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगी फेरेंक्स की, ठीक है? मुकम्मल नहीं होगी। और हालाँकि बंदा आराम से खर्राटे ले रहा है, सोया भी हुआ, जागा नहीं है वो, पार्शियल ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगी। और फिर जब वो ब्रीथ करेगा अगेंस्ट दिस ऑब्स्ट्रक्शन, जब यहाँ से साँस अंदर जाएगा, यहाँ से बाहर आएगा, तो ये फर्र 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 करेंगे। तो इसकी वजह से जो है ना वो क्या करेगा, ब्रीथिंग जो है ना वो कह देता हूँ अगेंस्ट जो ऑब्स्ट्रक्शन है, जो कि किसकी वजह से हुआ, रिलैक्सेशन ऑफ द फेरेंक्स की वजह से हुआ था ना, ऑब्स्ट्रक्शन हुई थी। इसके लिए जो इसकी वजह से हमारे पास क्या होगा, वाइब्रेशन जो है ना वो हमारे पास बहुत शदीद प्रोड्यूस्ड होगी। और वो वाइब्रेशन मोस्टली कहाँ से आती है, जो आपका सॉफ्ट पैलेट है ना तालू का, ठीक है? सॉफ्ट पैलेट यानी जिसने वो नेज़ोफेरेंक्स को पीछे से जाकर ब्लॉक करना था, जब यहाँ से आएगी तो वो जो है ना वो बिल्कुल ऐसे जैसे पतंग नहीं उड़ाते तो उसकी आवाज़ें आती, तो बिल्कुल वैसे ही जो है ना सॉफ्ट पैलेट यूँ लड़कता लड़कता गया। इटियोलॉजी क्या है, क्यों ये हुई है अब रिलैक्सेशन इसकी, क्यों इतनी ऑब्स्ट्रक्शन आ रही है? तो वो कह रहा है हो सकता है एक तो फेरेंक्स के अंदर, मतलब नंबर सेकंड पे कह रहा है एडिनोटॉन्सिलर हाइपरट्रॉफी हो सकती है, ठीक है? टॉन्सिल जो पीछे हमने लास्ट वीडियो में देखे हैं, उनकी हमारे पास हाइपरट्रॉफी देखी गई है, जिन लोगों में होती है उनके अंदर बहुत ज़्यादा देखी, तो मतलब वो अपनी साइज़ से बड़े हैं, जब हवा आएगी तो वो फिर वाइब्रेट करेंगे। नंबर सेकंड में जिनको सेप्टल डेविएशन होती है ना, ठीक है? मतलब नाक की हड्डी जिनकी डीएनएस होता है ना टेढ़ा होता है, तो फिर वो हवा गुजरेगी तो टेढ़ी हड्डी से गुजरेगी तो वहाँ पे भी वाइब्रेशन होगी। फिर जो नाक के जो टर्बिनेट है लेटरल वाल के ऊपर, हमने सुपीरियर, मिडल और इंफीरियर टर्बिनेट, जब वो अपने नॉर्मल साइज से ज़्यादा होंगे, हाइपरट्रॉफी होगी, तो मैं कह सकता हूँ कि टर्बिनेट की हमारे पास हाइपरट्रॉफी जब हो जाती है तो उसके अंदर भी हम देखेंगे। फिर वो कह रहा है हमारे पास नेज़ल वाल जो है ना वो कोलैप्स जब कर जाते हैं, नेज़ल वाल की कोलैप्सिंग हो जाती है जब। फिर अगर नाक के अंदर कोई भी नॉन नियोप्लास्टिक ट्यूमर, जिस तरह हमने कहा था एंट्रोकाइनल और एथमाइडल पोलिप, तो कोई भी नेज़ल जो है ना हमारे पास पोलिप नाक के अंदर, उसके अंदर भी देखा गया। या फिर किसी की अगर सॉफ्ट पैलेट जो है ना वो अपने हाथ नॉर्मल साइज से ज़्यादा है, तो इलॉन्गेटेड जो है ना सॉफ्ट पैलेट अगर होगी, ठीक है, तो इसके अंदर भी होगा। या फिर कह रहा है कि मैक्रोग्लेज ग्लोसिया, मतलब जिसकी अगर किसी की ज़ुबान बड़ी होगी, मैक्रोग्लोसिया, नॉर्मल साइज़ से ज़ुबान बड़ी होगी, जो ज़ुबान भी वो फड़-फड़ करेगी ना। इसलिए मैं देसी ज़ुबान में जानता कि ये आपको देखो ना, आप दिमाग में सोचो क्या-क्या चीज़ ऑब्स्ट्रक्ट कर सकती है, सारी लिख दो चुप करके, ठीक है? फिर लेरेंक्स के अंदर कोई स्टीनोसिस होती है, लेरेंजियल स्टीनोसिस होगा। या फिर हमारा जो एपिग्लॉटिस है, ठीक है? जो फ्लैप की तरह ऊपर काम करता है लेरेंक्स के ऊपर, अगर वो हमारे पास ओमेगा शेप्ड हो जाए, ठीक है? ओमेगा किस तरह होता है? यूँ होता है ना ओमेगा, ठीक है? इस तरह की शेप का अगर वो हो जाए, तो इसका मतलब है कुछ ना कुछ मसला है, ठीक है? ये थे एटियोलॉजी। अब साइट कौन-कौन सी हैं? सबसे ज़्यादा वाइब्रेशन कहाँ-कहाँ पे होगी? वो कह रहा है सॉफ्ट पैलेट के ऊपर जो है ना सबसे ज़्यादा साइट है, ठीक है? सॉफ्ट पैलेट, उसके बाद टॉन्सिलर पिलर जो है ना वो सबसे ज़्यादा जो है ना खड़-खड़ करेंगे। फिर हाइपोफेरेंक्स, मतलब फेरेंक्स के हमने 3 पार्ट किए थे, एपी,
ओरो और हाइपो, तो ये हाइपोफेरेंक्स है ना, ये सबसे ज़्यादा जो है ना वो मसला काज करवाता है। ठीक है, ये सारे के सारे हैं। अब इसकी सिम्पटम्स क्या होंगे अगर किसी पेशेंट को स्नोरिंग है ना, तो अगर ज़ाहिर बात है जब वो सोया होगा अनडिज़ायरेबल साउंड आएगी कहीं न कहीं वो भी उठता रहेगा। कभी रात को उठ जाएगा, फिर सो जाएगा, पानी पिएगा, फिर सो जाएगा, ठीक है। सोए-सोए यकदम से उसको ना वो उबकाई सी आएगी, फिर उठ जाएगा, फिर सोएगा। मतलब खुद भी डिस्टर्ब है, अपनी बीवी को भी उसने जो है ना वो फांसी पे लटकाया हुआ है बस। इलाज नहीं करवाते ये लोग, बड़े कोई डैश किस्म के हैं ना। तो ये मतलब स्टिच इन टाइम सेव्स लाइफ, टाइम से बंदा इलाज करवा लेना तो काफ़ी बेहतर हो जाता है। अच्छा, तो सिम्पटम्स क्या-क्या आएँगे? ये तो मैं इसे मिटा रहा हूँ ताकि हम सिम्पटम्स यहाँ पे लिख सकें। तो स्नोरिंग के सिम्पटम में वो जो पेशेंट आएगा ना, वो कहेगा डॉक्टर साहब मुझे ना एक्सेसिव डे टाइम स्लीपिंग बहुत होती है। मतलब दिन के वक़्त ना मुझे बहुत ज़्यादा नींद आती है। वजह क्या है, जब रात को नहीं सोएगा, ठीक है, ठीक तरह से, तो दिन टाइम भी इसको नींद ही आएगी। एक्सेसिव डे टाइम जो है ना वो स्लीपलेसनेस होगा, ठीक है। फिर हमारे पास स्लीपीनेस, सॉरी, स्लीपलेसनेस, स्लीपीनेस होगी। फिर सुबह-सुबह जब उठेगा, जब नींद पूरी नहीं है तो सीवियर हेडेक, उसके सर में दर्द रहेगा। अगर अगर तो उसकी बीवी भी उठी हुई तो फिर तो शदीद दर्द रहेगा ना, ठीक है। फिर वो कहेगा जनरल फटीग, थकावट सी महसूस होगी। साथ में जो चीज़ याद करेगा उसको वो याद नहीं होगी। मेमोरी लॉस, नींद पूरी ना हो तो बंदा थका भी रहता है, मेमोरी भी नहीं आती। फिर इरिटेबिलिटी रहती है, और फिर सुबह-सुबह डिप्रेशन भी वो रहेगा, डिप्रेस रहेगा। और इंक्रीज़ रोड साइड ट्रैफ़िक एक्सीडेंट, क्योंकि दिन के वक़्त उसको स्लीप आ रही है तो गाड़ी चलाते हुए या मोटरसाइकिल चलाते हुए रोड साइड एक्सीडेंट बहुत ज़्यादा होंगी। और सबसे ज़्यादा जो उसकी बीवी कंप्लेन करती है, डॉक्टर साहब ये मेरे साथ जो है ना वो सेक्स नहीं करता। मतलब कि डिक्रीज़ या लॉस ऑफ लिबिडो। ज़ाहिर-सी बात है जब नींद पूरी नहीं होगी तो उसकी ख्वाहिशात किधर से आएँगी यार, खुद सोचो थोड़ा-सा। ये दिमाग से सोचो, जितनी भी बुरी चीज़ें हैं ना, वो इस बंदे के अंदर पाई जाएँगी। अब इसकी ट्रीटमेंट क्या है? तो मोस्टली जो पेशेंट आते हैं ना वो हमारे पास होते हैं अल्कोहलिक। तो उसे कहना बेटा जी तुमने जो है ना अल्कोहल पीने से जो है ना वो टॉन्सिलाइटिस और वो इस तरह के सारे कहीं न कहीं बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाते हैं ना, तो उसको अल्कोहलिक जो अब्यूज़ है ना उसके उससे मना करना है। फिर ऐसे पेशेंट जो है ना ओबीस होते हैं, मोटे होते हैं, उनकी गर्दन इतनी-इतनी तोंद बनी होती है, चर्बी चढ़ी होती है, तो उसे कहना कि अपना वेट जो है ना वो सबसे पहले रिड्यूस करो लाला जी, ठीक है? फिर उसे कहना है कि जो स्लीप है ना, वो एक साइड पे होके सोया करे ताकि आपके जो मसल हैं थोड़े-से अपनी मूवमेंट बना सकें। तो स्लीप साइड, जिस तरह हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दाईं तरफ करवट करके नीचे अपना हाथ, उनके प्रॉपर सुन्नत तरीका बताओ कि इस तरह सोना है आपने, ठीक है? उल्टा होके नहीं सोना। ये अमूमन होते हैं कि पेट पे के बल सो जाते हैं और बस फिर हर चीज़ दबा के बैठे होते हैं। फिर रिमूवल ऑफ ऑब्स्ट्रक्टिव लीजन, जितनी भी अगर कोई आपको कोई चीज़ वहाँ पे ऑब्स्ट्रक्टिव लग रही है तो उसको ना, टॉन्सिलाइटिस है अगर बहुत ज़्यादा तो उसको रिमूव कर दो। फिर एक आता है यूवियोलोप्लास्टो पैलेटोप्लास्टी हम कर देते हैं। यूवियोलो पैलेटोप्लास्टी हम कर देते हैं, तो इससे भी ना हमारे पास काफ़ी हो जाता है। तो ये था हमारे पास स्नोरिंग के बारे में। होपफुली अब आपके पास थोड़ा-सा सेक्सिस्ट किस्म का जो है ना वो कॉन्सेप्ट बन गया होगा, अब ये भूलेगा नहीं। नेक्स्ट हमारे पास जो है ना वो है स्लीप एपनिया, ठीक है, ये वाला स्लीप एपनिया। ये बेसिकली क्या होता है? एपनिया का मतलब क्या होता है? नो ब्रेथिंग एट ऑल, नो ब्रीथिंग एट ऑल। ये आपने ना अगर आपने पढ़ी हो, क्या उसे कहते हैं, बिहेवियर साइंस, तो उसके अंदर भी है नो ब्रीथिंग एट ऑल, ठीक है। जो कि मतलब एक, आप सांस ले रहे हैं ना, 10 सेकंड के लिए अपना सांस बंद कर लें, ठीक है। तो 10 सेकंड के लिए नो ब्रीथिंग एट ऑल। और ये कब होगा? ड्यूरिंग स्लीप, सोते हुए खा खा खराटे भी ले रहा है और 10 सेकंड के लिए उसका सांस बंद हो गया, चले काम हो गया। तो इसकी वजह क्या क्या हो सकती है? इसे हम कहते हैं स्लीप एपनी। इसकी वजह हो सकता है कोई भी ऑब्स्ट्रक्टिव, ठीक है, या फिर कोई भी सेंट्रल प्रॉब्लम है, या फिर हमारे पास मिक्स्ड हो सकता है। ऑब्स्ट्रक्टिव में मतलब क्या है? कोलैप्स ऑफ द अपर एयरवे, सोते-सोते जो है ना अपर एयरवे की कोलैप्सिंग हो जाती है। अपर एयरवे हमारे पास कोलैप्स हो जाती है। या फिर सेंट्रल में कह रहा है दिमागी तौर पे कुछ ऐसा हुआ है, उसे चोट लगी है कि वो सोते-सोते उसके मसल जो है ना वो अचानक से जो है ना वो रिलैक्स हो जाते हैं। 10 सेकंड के लिए स्लीप खत्म हो जाती है। यहाँ मिक्स मतलब ब्रेन का भी मसला है और मसल दोनों का मसला है यहाँ पे, ठीक है। पैथोफिजियोलॉजी में हमारे पास क्या है? ऐसा पेशेंट जो है ना वो आएगा तो आपके पास वो हाइपोक्सिक होगा, मतलब उसको ऑक्सीजन प्रॉपर नहीं मिल रही। जब आप 10 सेकंड के लिए सोते-सोते 10 सेकंड बंद करें, फिर चलाएँ, फिर बंद करें, फिर चलाएँ, फिर बंद करें, तो वैसे ही बंदे की जो है ना वो एल लग जाते हैं। तो हाइपोक्सिया होगा इस बंदे को। और CO2 प्रॉपर बाहर एक्सक्रीट नहीं करेगा, तो CO2 की उसकी बॉडी के अंदर रिटेंशन बहुत ज़्यादा होगी, ठीक है। जब CO2 रिटेंशन होगी, ऑक्सीजन कम होगी, तो ये कंडीशन किस तरफ लीड करती हैं?
पल्मोनरी कंस्ट्रिक्शन की तरफ हमारे पास ये जाएगी। एक पहले ही काम आ रहा है, साथ साथ में पल्मोनरी कंस्ट्रिक्शन हो गई है, ठीक है। फिर वो ब्रेडिकार्डिया की तरफ जाना शुरू हो जाएगा, ठीक है। मतलब उसका दिल जो है ना वो ऐसा ऐसा अपना काम छोड़ना शुरू कर देगा। अगर वो 72 बीट कर रहा था, फिर वो 60 पे आ जाएगा, फिर 50 पे आ जाएगा, फिर वो एट दी एंड कार्डिक मसल को हाइपोक्सिया होगा। तो हमारे पास कार्डिक हाइपोक्सिया, अगर ये बहुत सीवियर हो रही है, फिर अल्लाह को सोए सोए प्यारा हो सकता है, अगर इसमें बहुत ज़्यादा सीवियरिटी आ जाए इसके अंदर, ठीक है। ये था हमारे पास स्लीप अपने के बारे में। अब उसने ना फिजियोलॉजी स्लीप की थोड़ी सी समझाई हुई है, जो कि आपने बड़ी अच्छी तरीके से पढ़ी होगी बिहेवियर साइंस के अंदर भी, ठीक है। तो फिजियोलॉजी के अंदर वो कह रहे हैं हमारे पास दो तरह की स्लीप होती है। एक हमारे पास होती है नॉन रैपिड आई मूवमेंट स्लीप, और एक हमारे पास होती है रैपिड आई मूवमेंट स्लीप। एक रैम और एक एन रैम, ठीक है, रैपिड आई मूवमेंट स्लीप। अच्छा, नॉन रैपिड आई के अंदर हमारे पास हमने पढ़ी थी, वहाँ पे भी 4 स्टेजेस, जो मेरे है ना स्टूडेंट बिहेवियर साइंस उन्हें पता होगा, ठीक है। तो वहाँ पे हमारे पास स्टेज 1 थी, फिर स्टेज 2 थी, फिर हमारे पास स्टेज 3 थी, और हमारे पास स्टेज 4 थी। ना ना करते करते उसने 4 स्टेजें बना ली हैं, यूँ याद कर लो। स्टेज 1 जो है ना वो हमारे पास स्लीप के अंदर जो है ना वो कितना रोल प्ले करती है, स्टेज 2, 3 और ये 4। जो स्टेज 1 है ना, ये सिर्फ और सिर्फ 2 to 5% जो है ना वो स्लीप के अंदर रोल प्ले करती है। ये वाली हमारे पास 2 नंबर जो है ना सबसे ज़्यादा काम होते हैं पाकिस्तान में। तो 55% जो है ना ये 2 नंबर ही होगी। फिर 3 to 8% जो है ना वो 3 नंबर है। फिर हमारे पास 10 से 15% जो है ना वो हमारे पास स्टेज 4 के अंदर आपकी स्लीप होती है। सबसे ज़्यादा स्टेज 2 के अंदर होती है। अब स्टेज 1 के अंदर जो है ना आप जब ब्रेन की ईईजी करवाते हो, इलेक्ट्रोइंकेफेलोग्राफी जो है ना, ठीक है, करवाते हो, जो एपिलेप्सी के अंदर भी हमने करवानी होती थी। तो जब वो करवाते हैं तो आपके अंदर स्टेज 1 जब वो बंदा सोता है ना, तो इसके अंदर जो अल्फ़ा वेव्स हैं और थीटा वेव्स हैं वो कम होती हैं, ठीक है। अल्फ़ा और हमारे पास जो थीटा वेव्स हैं वो पहले दिमाग की कम होती हैं स्टेज 1 के अंदर। 2 के अंदर क्या होता है कि जो है ना वो हमारे पास कॉम्प्लेक्स आता है, मतलब केले जो है ना वो 2 नंबर थे, 55% सबसे ज़्यादा थे, ₹55 दर्जन केले हैं, तो के कॉम्प्लेक्स हो गए। K2 या फिर पहाड़ी होती है ना, K2 पहाड़ी, तो वहीं से याद कर लो बस। इसी तरह रट्टा लगाना बेटा जी, और इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। फिर 3 में है ना, 3 में हमारे पास होगी डेल्टा, ठीक है, और ये हमारे पास होती है डीप स्लीप। जब बहुत ही डीप स्लीप, मतलब उसको उठाओ भी तो वो उठ नहीं सकता बंदा, तो डीप स्लीप में हमारे पास डेल्टा वेव जो है ना आती हैं, ठीक है। और जब ये हमारे पास स्टेज 4 आती है तो ये इसके अंदर भी आपको डेल्टा वेव ही दिखती हैं, और ये मोस्ट पीसफुल स्लीप है, रेस्टफुल स्लीप है। जब कोई बंदा स्टेज 4 पे पहुंच जाता है ना, तो उसकी बिल्कुल थकावट उतर जाती है जब वो स्टेज 4 तक सो के आए बंदा। गहरी नींद जिसे हम कहते हैं ना, बहुत गहरी नींद। जो वो खरगोश सो गया था कछुए वाली कहानी में, तो वो स्टेज 4 में था, वो ये 10 से 15% रहती है। अच्छा, पूरी आई जितना आप सोते हैं ना उसका ये 10 से 15% नॉर्मल बंदे की बात हो रही है ये थी हमारे पास रैपिड। जबकि नॉन रैपिड आई मूवमेंट, जबकि अब रैपिड आई में हमारे पास क्या है कि ये टोटल स्लीप का हमारे पास जो है ना वो 20 to 25% जो है ना वो रैपिड आई मूवमेंट होती है, ठीक है, टोटल स्लीप का। इसके अंदर हमारे पास क्या होता है, ऑटोनोमिक एक्टिविटी आपकी इंक्रीज होती है, ठीक है, और हमारे पास रिस्पायरेटरी मूवमेंट बढ़ी हुई होती है, ठीक है। तो ये इस रिस्पायरेटरी मूवमेंट जिसके अंदर होती है, आराम से मतलब सांस को पता चल रहा होता है, ये हमारी रैपिड आई मूवमेंट स्लीप होती है, ये हमारे पास होती है, ठीक। तो अगर आपसे कोई डिफरेंस पूछे, तो मैं स्टेजेस बताइए ना, अगर आपसे कोई डिफरेंस पूछे रैपिड आई और नॉन रैपिड आई मूवमेंट का, तो इसके लिए मैं एक डिफरेंस एक चार्ट मैं बना देता हूँ, ताकि इजीली जो है ना फिर अगर कभी क्वेश्चन आ भी जाए तो हमारे पास हम अटैम्प्ट इजीली कर सकें, ठीक है। नॉन रैपिड आई, हो तुम्हें क्या हो गया यार, नॉन रैपिड आई, रैपिड आई, स्टेज 1 2 3 4, 2 वाली सबसे ज़्यादा 55, 1 वाली जो है ना 2 to 5, फिर 3 to 8 और फिर 10 to 15, और 4 वाली सब 1 में हमारे पास अल्फा और थीटा, 2 में के कम्प्लेक्स, 3 में डेल्टा, 2 में भी डेल्टा, ठीक है। D3 और D4 जो है ना हमें देखना है। अच्छा, मैं डिफरेंस बता देता हूँ। अगर आ जाए नॉन रैपिड आई मूवमेंट में और हमारे पास आ जाए रैपिड आई मूवमेंट स्लीप के अंदर फ़र्क क्या है, तो बेटा जी किस तरह फ़र्क करोगे। देखो, जो नॉन रैपिड आई है ना, ये सबसे ज़्यादा इसके अंदर 4 स्टेज, इसने 70 to 80% पूरी स्लीप का था, जबकि हमने ये कहा ये हमारे पास 20 to 25% ऑफ ओवरऑल स्लीप की होती है। नंबर 1 बात। नंबर 2 पे आपने कहना कि इसके अंदर नॉन रैपिड आई है तो नो आई रोलिंग, आई का इसके अंदर कोई भी रोलिंग वगैरह नहीं होती। जबकि यहाँ पे क्या होता है, रैपिड
कॉन्जुगेट आई मूवमेंट इसके अंदर आपको दिखने को मिलती है। रैपिड, क्योंकि आई मूवमेंट है ना, ठीक है, रैपिड आई मूवमेंट, इसके अंदर आप कहते हैं कि रैपिड कॉन्जुगेट आई मूवमेंट आपको इसमें दिखनी, नाम में ही काम है ये। नंबर थर्ड पे आपने कहना है कि ये इसके अंदर जो है ना ऑटोनॉमिक एक्टिविटी लेस होती है, लेस आपको ऑटोनॉमिक एक्टिविटी, क्योंकि हमने आंखों की ज़रूरत ही नहीं है तो ऑटोनॉमिक एक्टिविटी की ज़रूरत नहीं है। इसकी वजह से हमारे पास जब लेस होगी तो हमारे पास हार्ट रेट स्लो होगा, ठीक है, उसके बाद बीपी आपका इसमें अंदर कम होगा, ठीक है, और रिस्पायरेशन भी इसके अंदर भी ना वो स्लो होगी। जबकि इसके अंदर मैं कह सकता हूँ कि आपका ऑटोनॉमिक से एक्टिविटी जो है ना वो बढ़ी हुई होती है, ठीक है। तो इसके अंदर मैं कह सकता हूँ कि हार्ट रेट बढ़ा हुआ होगा, ठीक है, बीपी भी इसमें बढ़ी हुई होगी आपकी, और हमारे पास क्योंकि रैपिड है ना, नाम में ही काम है तो यहीं से याद कर लो ना, ठीक है, और हमारे पास पल्स भी ज़्यादा होगी और उसके बाद रिस्पायरेशन भी आपकी ज़्यादा होगी। अच्छा, ब्रेन एक्टिविटी, क्योंकि ये ऑटोनॉमिक कम है तो मिनिमल जो है ना ब्रेन एक्टिविटी, ब्रेन की एक्टिविटी बहुत कम होगी, तो मिनिमल हमारे पास ब्रेन की एक्टिविटी होगी। जबकि यहाँ पे क्या हो गया, ब्रेन यहाँ पे एक्टिव होगा, उस बंदे को थोड़ी सी भी आवाज़ आएगी वो जाग जाएगा, तो ब्रेन यहाँ पे एक्टिव है, ठीक है। बस ठीक है, इसी वजह से हम कहते हैं एक्टिवेटेड ब्रेन इन दी पैरालाइज्ड पर्सन, जिस तरह पैरालाइज्ड पर्सन में ब्रेन एक्टिव होता है ना, वो रिस्पॉन्ड करता है, तो सेम वही सी हालत में होता है। फिर मस्कुलर एक्टिविटी फंक्शनल होती है, मतलब वो अपने हाथ पाँव हिला सकता है लेकिन बहुत कम, लेस फंक्शनल होता है। लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे भी होती है, यहाँ पे मसल रिलैक्स होती हैं, ठीक है, और हमारे पास वो कह रहा है कि सिस मसल आर डिक्रीज होते हैं, मसल रिलैक्स। इसके अंदर ना स्नोरिंग वगैरह वाला जो, क्योंकि मसल ज़्यादा रिलैक्स हो जाते हैं ना, तो इसके अंदर फिर वो स्नोरिंग, खराटे वगैरह और स्लीप एपनिया वाली इसके अंदर कंडीशन आपको आ जाएगी। फिर हमारे पास कहते हैं ईईजी, हम इलेक्ट्रो इनकेफलोग्राफी जो हम मिर्गी के अंदर एपिलेप्सी के अंदर करवाते हैं ना, इसके अंदर वो कह रहे हैं कि यहाँ पे आपको अल्फा वेव, डेल्टा वेव मिलेंगी, ठीक है, जो कि हमने कहा था अल्फा और थीटा जो थी ना हमारे पास वो स्टेज 1 में थी, के कम्प्लेक्स स्टेज 2 में था, फिर डेल्टा वेव जो है ना स्टेज 3 और स्टेज 4 में, ये भी साथ आप लिख देंगे। जबकि यहाँ पे जो है ना वो कह रहा है कि हमारे पास फ्रीक्वेंसी जो है ना वो मिक्स्ड मिलेगी, कोई एक खास, कभी लो वोल्टेज होगी, ठीक है, और इसके अंदर जो है ना वो सा टूथ अपेयरेंस जो है ना वो आपको मिलेगी, जिस तरह होती है ना यू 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 यू, आ रही जिस तरह होती है सा टूथ, उस तरह की आपको यहाँ पे ग्राफ मिलेगा। अच्छा, इसके अंदर जो है ना हमारे पास नो ड्रीमिंग, ख्वाब वगैरह आपको नहीं आएगा, क्योंकि हर चीज़ उसने सुला दी है तो ख्वाब किधर से आएँगे। यहाँ पे वो एक्टिव रहता है, उसको दिन भर की एक्टिविटीज़ है ना, वो ही कहीं न कहीं उसके ख्वाबों में आना चाहिए। यहाँ पे आपको जो है ना वो ख्वाब वगैरह, ड्रीमिंग वगैरह आएँगे, क्योंकि ये ऑटोनॉमिक सिस्टम एक्टिव है, दिमाग चल रहा है इसके अंदर, तो दिमाग ने कोई ना कोई ख्वाब उसको दिखा देना होता है। तो ये है जनाब इसके बारे में रैपिड और नॉन रैपिड, अगर किसी ने स्क्रीनशॉट लेना है तो ले ले, बुक से टैली कर लेना, इसको यही है। अच्छा, अब क्लिनिकल एवैल्यूएशन किस तरह करनी है आपने, सबसे पहले जो है ना वो, अगर इस तरह के पेशेंट आपके पास आ जाए स्लीप एपनिया रोने की, तो आपने सबसे पहले जो है ना स्लीप एपनिया वाले पेशेंट की हिस्ट्री लेनी है, ठीक है, फिजिकल एग्जामिनेशन करना है, मैंने कहा वेट बढ़ा हुआ अगर तोंद उसकी निकली हुई हो तो आपने उसका बीएमआई चेक करना है, बॉडी मास इंडेक्स चेक करना है। फिर कॉलर साइज, अगर उसकी इतनी बड़ी गर्दन है, मोटी गर्दन है, तो उसके अंदर भी उसको मसला होगा सांस लेने में, ठीक है। कंप्लीट हेड एंड नेक एग्जामिनेशन करना, कोई चोट वगैरह तो नहीं लगी हुई, ठीक है, और सिस्टेमिक एग्जामिनेशन, एक मुलर मैनोवर भी इसने लिखा हुआ, फिर सेफलोमेट्रिक रेडियोग्राफी कर लेनी है, और स्प्लिट नाइट पोलीसोनोग्राफी, ये एक टेस्ट होता है पोलीसोनोग्राफी, ठीक है। स्प्लिट नाइट मतलब वो रात को कितनी बार उठ के और वो करते हैं ना, वो उठता है फिर सोता है, तो इसको एक मुकम्मल टेस्ट के जरिए चेक करते हैं, जिसे हम कहते हैं स्लीप पोलीसोनोग्रामी, सोमो सोमोनोग्राफी जो है ना इसको हम कहते हैं, ये हम करना होता है। तो अब वो कहता है कि एक उसने ना स्केल दिया हुआ जिसे उसने कहा हुआ है एपी एप वर्थ स्लीपीनेस स्केल, स्लीपीनेस स्केल, ये स्केल जो है ना वो किसी भी पेशेंट या सब्जेक्ट की ना मैयर करता है स्लीपीनेस को, कि कितनी जो है ना वो सोता है जाता है। इसके अंदर वो सिचुएशन कौन कौन सी आती है उसको ऑब्जर्व करना होता है, सिटिंग और रीडिंग के वक्त, ठीक है, जब वो बैठा हुआ हो या पढ़ते हुए, सबसे ज़्यादा जो लोगों को नींद आती है, स्पेशली मुझे भी, ठीक है, वाचिंग जो है ना टीवी, जब टीवी देख रहा है तो सो गया, सिटिंग इनएक्टिव इन पब्लिक प्लेस, ठीक है, बैठा हुआ पब्लिक प्लेस में लगे हमें डम डम, ठीक है, फिर या किसी मीटिंग में या थिएटर में बैठा बैठा जो जो लोग सो जाते हैं वो ऑब्जर्व करना है। फिर पैसेंजर इन दी कार फॉर ऑन वन आर विदाउट ब्रेक, ठीक है,
तो जो है ना, अगर वो कार चला रहा है 1 घंटे से ज़्यादा, ब्रेक भी नहीं उसने ली, दरमियान में कहीं रुका भी नहीं है, तो वहाँ पे स्लीपनेस आ सकती है। बीइंग ए पैसेंजर फॉरेन का, ठीक है। फिर लाइंग डाउन टू द रेस्ट आफ्टरनून, जो है ना, ठीक है। तो दोपहर के बाद जो है ना, वो जब वो सो जाता है, फिर सिटिंग एंड टॉकिंग टू समवन, ठीक है, बात करते करते, ठीक है। फिर उसने लिखा हुआ है सिटिंग क्वालिटी आफ्टर लंच विदाउट अल्कोहल, मतलब खाना, दोपहर का खाना खाने के बाद जो है ना, वो नींद की चढ़ जाना। फिर सिटिंग इन कार वाइल स्टॉप इन ट्रैफिक फॉर अ फ्यू मिनट, कार में भी जो बैठा बैठा जिस सिग्नल पे रुके हैं तो उसको नींद आना शुरू हो गई। स्केल उसने कुछ दिए हुए हैं, स्केल वो कह रहा है कि 0 से 3 तक हमने स्केल रखे हुए हैं। अगर तो स्केल 0 है तो वो कह रहा है कि नेवर डोजिंग ऑफ। अगर स्टेज 1 है तो चांस है उसका कि वो डोजिंग हो जाएगी, डोजिंग ऑफ। फिर स्टेज 2 में वो मॉडरेट है, मॉडरेट चांस है। अगर स्टेज 3 है तो हमारे पास सेवियर चांस है डोजिंग के उसके। तो ये स्टेज है, इस तरह करके अजीब सा एक ग्राफ लिखा हुआ है, देख लेना, इसको बुक के अंदर बना हुआ है, ठीक है। तो मैंने ये बता दिया आपको। फिर वो कहता है ट्रीटमेंट के बारे में थोड़ी सी बात कर लेती हैं। ट्रीटमेंट में वो कह रहा है हमारे पास कुछ नॉन सर्जिकल और सर्जिकल ट्रीटमेंट है। जो नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट है ना, उसके अंदर वो कह रहा है हमारे पास होता है वो, एक तो अपना लाइफस्टाइल जो है ना वो चेंज करे, ठीक है। फिर वो पोजीशनल थेरापी जो है ना, उसके लिए हमने चेंज करनी होती है, जो जिनको स्लीप एपनिया होता है ना, वो सारे के सारे। फिर इंट्रा ओरल कुछ डिवाइसेस लगाई जाती हैं, जिसकी वजह से जो स्लीप एपनिया है ना, वो हमारे पास ख़त्म हो जाता है। साथ में वो कह रहा है कि कॉन्टीन्यूस पॉजिटिव एयर प्रेशर, जिसे हम सी पैप कहते हैं ना, एक वो होता है जो इमरजेंसी में पड़ा होता है, जिसके अंदर प्रॉपर ऑक्सीजन जाती रहती है, वो देते हैं, जिसकी वजह से उसको फटीग वगैरह कम हो जाती है। ऑक्सीजन उसमें जो है ना वो पॉजिटिव प्रेशर के साथ हम देते रहते हैं, तो वो बंदा चलता रहता है। सर्जरी में मैंने क्या करना है, नेज़ल सर्जरी कर दो अगर नाक का मसला है, ठीक है। ओरोफेरेंजियल सर्जरी अगर फेरेंक्स है, टॉन्सिलेक्टमी कर दो, एडिनाइडेक्टमी कर दो, ठीक है। जीनोप्लास्टी कर दो अगर ज़ुबान का कुछ ना कुछ मसला है। जो टंग, जो बेस रेडियो फ्रीक्वेंसी, फिर मैक्सिलो मैंडिबुलर एडवांस ऑस्टियोटमी कर दो, ठीक है। ये भी कुछ प्रोसीजर लिखे हुए हैं। अब वो कह रहा है कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, अगर हमने स्लीप एपनिया को ठीक तरीके से मैनेज ना किया तो इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं। कंजेस्टिव हार्ट फेलियर के अंदर वो जा सकता है, CHF। फिर पॉलीसाइथीमिया और हाइपरटेंशन के अंदर उसका बीपी हर वक्त रेज रहेगा। एट्रियल और वेंट्रिकुलर दिल का एरिथमिया रहेगा। अटैक ऑफ एंजाइना रहेगा, ठीक है। स्नोरिंग स्पाउस सिंड्रोम, लॉस ऑफ मेमोरी रहेगा, ऑलरेडी बता चुका हूँ। डिक्रीज लिबिडो और ट्रैफिक एक्सीडेंट वो बहुत ज़्यादा करेगा, जहाँ भी जाएगा वहाँ पे एक्सीडेंट करके आ जाएगा, ठीक है। ये ऐसी कुछ अच्छा, इसके कुछ ना अदर टर्मिनोलॉजीज लिखी हुई हैं, वो मैं डिस्कस कर देता हूँ, बाकी आपका ये ऑलमोस्ट टॉपिक खत्म है। तो एक है एपनिया इंडेक्स। एपनिया इंडेक्स में वो कह रहा है हमारे पास नंबर ऑफ एपनिया एपिसोड इन 1 आवर, कि 1 घंटे में कितनी बार वो ना जागा है स्लीप एपनिया में, इसे हम कहते हैं एपनिया इंडेक्स। फिर हाइपोओपनिया, इसके अंदर क्या होता है, रिडक्शन ऑफ एयर फ्लो, एयर फ्लो की रिडक्शन कितनी हुई है उसको देखना है। फिर रिस्पायरेटरी डिस्टर्बेंस इंडेक्स है, रिस्पायरेटरी डिस्टर्बेंस इंडेक्स, इसके अंदर क्या है, नंबर ऑफ एपनिया और हाइपोपनिया, मतलब कि कितनी दफ़ा वो जागा है और कितनी दफ़ा उसकी जो है रिडक्शन हुई है एयर फ्लो के अंदर, उसके नंबर को हमने कैलकुलेट करना है, तो उसे रिस्पायरेटरी डिस्टर्बेंस इंडेक्स कहते हैं। फिर अरोयल, क्या एक लफ्ज़ इसने यूज़ किया हुआ, अरोयल इंडेक्स, मतलब ट्रांजिएंट अवेकिंग को हम कहते हैं अरोयल, और अगर इसको हम मैयर कर लें 1 घंटे के अंदर, इसको हम कहेंगे अरोयल इंडेक्स, अरोयल इंडेक्स। फिर स्लीप एफिकेसी के बारे में उसने कहा हुआ है, मतलब मिनट ऑफ स्लीप, मतलब मिनट ऑफ स्लीप, कितने मिनट वो सोया है, उसको हमने डिवाइड करना है मिनट इन दी बेड, कितनी देर वो बेड पे रहा है, ठीक है। मिनट इन बेड मतलब वो 1 घंटे से बेड पे पड़ा हुआ, लेकिन उसे स्लीप 5 मिनट आई है, तो 5 बटा इसको 60 मैं करूँगा, ठीक है। ये इसे होता है, अगर उसके पूरे घंटे में सिर्फ 5 मिनट स्लीप आई हो, तो जितनी देर वो सोया है और जितनी देर वो बेड पे लेटा रहा है, उसको हम डिवाइड कर देंगे। फिर एक है मल्टीपल स्लीप लेटेंसी टेस्ट, या इसको नैप टेस्ट भी कहते हैं, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है, 4 से 5 जो है ना वो नैप दिन के अंदर, ठीक है। लेटेंसी पीरियड ऑफ द वेकफुलनेस टू ऑनसेट ऑफ स्लीप, और इसके अंदर हम जो नैप ले रहे हैं ना 4 से 5 मरतबा, उसके अंदर हमने उसकी ऑनसेट ऑफ स्लीप देखनी होती है। साथ में आपने रैपिड आई मूवमेंट जो है ना वो उसको मैयर करना होता है, तो आपके पास ये सारा हो जाता है,
टेस्ट हो जाता है, ठीक है। दैट्स ऑल अबाउट दिस चैप्टर। होपफुली कुछ ना कुछ आपको इसके बारे में आइडिया हो गया होगा। मैकेनिज्म बता दिया, ट्रीटमेंट बता दी, स्लीप एपनिया का बताया, ये टेबल मैंने बता दिया, रैपिड आई और नॉन रैपिड आई का बता दिया, साटूथ का बता दिया, जिसके अंदर ड्रीमिंग होती है, इसके अंदर ड्रीमिंग नहीं होती। बाकी ये बीएमआई आपको पता ही होगा, माइक्रो ये बायोकेम में पड़ा होगा, 18 से 24 होगा तो नॉर्मल है, 25 से 29 ओवरवेट है, 30 से 34 होगा तो ओबीस है। उसके लिए उसको रिडक्शन का कॉलर साइज़ वगैरह के हमारे पास 42 सेंटीमीटर मेल में, 37 जो है ना वो फीमेल में होगा। लेकिन अगर मुलर मनोवर में कह रहा है फ्लेक्सिबल एंडोस्कोप जो है ना पास करते हैं नोज से, पेशेंट को कहते हैं इंस्पायर करो इसके अंदर, फिर नोज से, फिर माउथ जो है ना कम्प्लीटली क्लोज होता है, कोलैप्स करते हैं सॉफ्ट टिश्यू, मतलब नाक के अंदर ट्यूब डाल के मुंह उसका बंद करवा कहते हैं इसके अंदर ना इंस्पायर करो। तो आप देख लेते हैं वहाँ से ग्राफ के अंदर वो सेफ्लोग्राम है, पोलीसोनोग्रामी है, ये गोल्ड स्टैंडर्ड है हमारे पास, ये देख लेना। ईसीजी, ईईजी, ईओ में इलेक्ट्रोकोलोग्राम और ईएमजी, ये देख लेना। पल्स ऑक्सीमीटर से आप ऑक्सीजन सेचुरेशन चेक करते हो, एपिसोड देखते हो, बाकी स्लिप नाइट देखते हो कि कितनी दफ़ा रात को उठे, नॉन सर्जिकल लाइफ स्टाइल चेंज करना है, पोजिशनल है, इंट्रा ओरल है, सी पैप मैंने आपको बताया जिस कंटिन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर है। अगर वो नॉन टॉलरेट करे तो इसके लिए हम बाई पैप, बाई लेवल जो है ना वो एयरवे भी यूज़ कर सकते, अगर सी पैप उसको मुआफ़िक नहीं आ रहा। नेज़ल सर्जरी, ओरोफेरिंक्स ट्रांसलेक्टमी कर दो और आपके भाई ये चैप्टर खत्म हो गया। दैट्स ऑल अबाउट। थैंक यू सो मच, रिमेंबर मी आल्सो योर प्रीशियस प्रेयर। आपका फेरेंक्स अभी लेरेंक्स जो है ना वो रहता है, उसको हम इंशाल्लाह कवर करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।